once again welcome to YJC यशमित यूट्यूब चैनल। काफ़ी दिन बाद मैं वीडियो लेके आया हूँ क्योंकि रिसेंटली मैंने कुछ परचेसेस किए हैं अमेज़ोन और फ्लिपकार्ट से। अमेज़ोन ग्रेट फेस्टिवल और फ्लिपकार्ट बिग बिलियन डेज में, तो मैं आपको एक एक प्रोडक्ट करके लेके आऊँगा। आज जो इस प्रोडक्ट की मैं बात करने वाला हूँ वो प्रोडक्ट है MI नोटबुक 14 Intel Core i3 10110U 10th जनरेशन लैपटॉप। ये रिसेंटली लॉन्च हुआ है, 2 दिन पहले लॉन्च हुआ है और ये अमेज़ोन में हमें डिस्काउंट में मिल रहा है, 22% का डिस्काउंट में मिल रहा है। MRP इसका 44,999 है और अमेज़ोन में ये हमें मिल रहा है 34,999 में। उसके अलावा यहाँ पे जो है एक्सचेंज के ऑप्शन भी दिख रहे हैं और कुछ बैंक्स के ऑफर है। SBI में 1500 रुपीज़ का इंस्टेंट डिस्काउंट है SBI क्रेडिट कार्ड पे, तो वो एक आप एडवांटेज उठा सकते हो। ये अनबॉक्सिंग वीडियो है, मैं आपको ओपन करके दिखाऊंगा। अभी तक पैक ओपन नहीं किया है, मैं आपको ओपन करके दिखाऊंगा कि मतलब क्या क्या इसके अंदर हमको साथ में मिलता है और फिर थोड़ा सा आइडिया मैं स्टार्ट करके भी दिखाऊंगा कि हाउ इट लुक्स और बूट होने में कैसा दिखता है। एंड फाइनल रिव्यू, परफॉर्मेंस रिव्यू जो है वो मैं एक नेक्स्ट वीडियो में दूंगा आफ्टर यूजिंग कपल ऑफ डेज, सो प्लीज ओके। तो ये पैक है तो मुझे आया हुआ है। लेट मी टेक कटर। काफी बड़ी पैकिंग दी हुई है अमेज़न ने। लेट्स सी अंदर कैसा है। ओके, मैं कट कर रहा हूँ। काफी पैकिंग के अंदर कार्टन है। ओके, सो ये है हमारा MI नोटबुक, आप देख सकते हो। काफी बड़े कार्टन के अंदर ये हमें दिया गया है और साथ में अमेज़न की इनवॉइस है। Yes, MI notebook. Always believe that something wonderful is about to happen. MI की ब्रांडिंग है फर्स्ट पेज में। कुछ स्पेशलिटी दी हुई है। फेदर लाइट 1.5 kg का बताया हुआ है। स्क्रीन डायगोनली 14 इंचेस का डिस्प्ले है और DTS साउंड का दिया है, डॉल्बी साउंड। बैटरी बैकअप अप टू 10 आवर्स ये लोग क्लेम कर रहे हैं और अल्ट्रा हाई स्पीड स्टोरेज SSD डिवाइस और रोबस्ट मेटल बॉडी है। साइड में सम बारकोडिंग वगैरह आप देख सकते हो, QR कोड। यस, यहाँ पे स्पेसिफिकेशन दी हुई है। MI नोटबुक 14 10th जनरेशन Intel Core i3 प्रोसेसर, 8GB रैम, 256GB SSD, इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स है इसमें, UHD 650 ग्राफिक्स है। विंडोज 10 होम जो है ऑलरेडी लोडेड है। 14 इंच फुल HD डिस्प्ले है और इसमें कोई डेडिकेटेड हार्ड डिस्क नहीं है। प्रोडक्ट मॉडल SMA 1901F1। डायमेंशन, पैकेजिंग, ओके ओके। लेट अस सी अदर साइड। यहाँ पे भी कुछ नहीं है। यहाँ पे उसके साथ क्या क्या आपको साथ में मिलेगा, MRP दिया हुआ है। प्रोडक्ट नेम नोटबुक, MRP 44,999 इंक्लूसिव टैक्सेस, लेंथ ब्रेड्थ हाइट वगैरह दिया है। एंड दिस कंटेन्स वन नोटबुक, पावर एडाप्टर, पावर कॉर्ड, यूजर मैनुअल, मैन्युफैक्चर्ड बाय विंस्टन इन्फोकॉम एंड origin obviously China. Okay, and let us see rear side. ये just packing instruction है, safety instruction है. Okay, and just have a brief look at invoicing.
सी ये मैंने बाईबैक ऑफर में लिया हुआ है। मैंने HP का एक मेरा 7-8 इयर्स ओल्ड लैपटॉप रिटर्न किया, उसके अगेंस्ट में मुझे 10,500 मिला, 1,500 का डिस्काउंट मुझे SBI में मिला एंड फाइनली आई गॉट इट फॉर 23,000। ओके, तो फ्रेंड्स लेट अस ओपन दिस, जिसके लिए हम लोग वेट कर रहे हैं। यस, ये एक पैकिंग है, इसके अंदर आपको चार्जर मिल रहा है। ओके ओके ओके, ये बेसिकली चार्जर नहीं है, ये डिस्प्ले के लिए है, डिस्प्ले केबल। सॉरी सॉरी, एडाप्टर का एक पार्ट है एंड यस, ये एडाप्टर है हमारा एंड यस। ओके ओके, सो दिस इज अवर एडाप्टर। आइए और आगे देखते हैं, ओपन करते हैं। लेट अस ओपन अवर लैपटॉप। ओ यस, यस, आई एम श्योर आप इसको देख पा रहे हो। ओह माय गॉड, काफी स्लिम है, वेरी स्लिम, काफी स्लिम है। 1.5 kg का वेट बताता है। ओके, इट इज अंडर रैप। लेट मी ओपन दैट। वाव वाव, लिटरली ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल। आप एजेस देख सकते हो इसके, और यहाँ पे HDMI पोर्ट है, 2 USB पोर्ट है और चार्जिंग पॉइंट है। ओके, कर्व है, काफी स्लिम लैपटॉप है। यहाँ पे भी एक USB है एंड इट मस्ट बी 3.5 mm जैक। ओके, और रियर में आप देख सकते हो ये एयर वेंट्स हैं। स्पीकर्स जो है वो साइड में दिख रहे हैं, यू कैन सी। ओके, विंडोज का स्टिकर, DTS साउंड, सम ब्रांडिंग, MI, सीरियल नंबर, मॉडल नंबर, एवरीथिंग इज देयर एंड दिस इज एंटी-स्किड फॉर स्मूथ surfaces, very sleek, metallic grayish silver color combination with black and looking beautiful beautiful beautiful. Okay okay, let me open this. Yes, this is how it looks. Yes, this is our laptop. मैं ये की से ये हटाऊंगा प्रोटेक्टर। Yes, आप देख सकते हो काफी स्लीक, नीट एंड क्लीन डिजाइन, शार्प एज, Core i3 10th जनरेशन ब्रांडिंग, MI ब्रांडिंग। स्क्रीन के सामने फ्रंट स्क्रीन में बॉटम में वेबकैम आप देख सकते हो। सब माइन्यूट होल्स माइट बी फॉर माइक्रोफोन और समथिंग। Yes, looking very beautiful, very beautiful, very beautiful. स्टडी दिख रहा है, काफी स्टडी दिख रहा है ये। आई डोंट थिंक अभी तक तो लग नहीं रहा है कि कोई गलती की होगी लेने में, बिकॉज शार्प एजेस, ब्राइट कलर, ओके, वेरी गुड फिनिश, ग्रेट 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 ग्रेट। ओके, इसमें पावर ऑन का जो बटन है वो राइट टॉप में दिया हुआ है। कोई फिंगरप्रिंट स्कैनर ऐसा कुछ इसमें नहीं है, फिंगरप्रिंट स्कैनर। ओके, लेट मी ओपन दिस, लेट मी स्टार्ट एंड लेट्स सी अगर चार्ज है कुछ तो।
लाइक इधर मेरे पास क्या इधर पहले घूमी चलेंगे सभी चीज़ घूमी चलना शू लेके आपने तो आई थिंक इट्स नॉट चार्ज इसको मैं कनेक्ट करता हूँ लेट्स सी चार्जर मैंने इसमें अभी कनेक्ट कर दिया है आप देख सकते हो ये बूट हो रहा है ओके एमआई का ब्रांडिंग आ रही है इसमें ओवरऑल लुक्स काफ़ी सेटिस्फैक्ट्री है ब्यूटीफुल है पैकिंग काफ़ी अच्छी तरीके से दी है थैंक्स टू अमेज़न इतने अच्छी तरीके से देने से एंड काफ़ी एग्रेसिव प्राइसिंग है i3 10th जनरेशन 8GB रैम okay some setup is there see guys I think from unboxing perspective I am done हमें लैपटॉप मिला है चार्जर मिला है उसके साथ and we got invoice and yes nothing else is there packing was very good first look में this seems to be a very nice device in terms of looks काफी अच्छी है इसकी परफॉर्मेंस मैं बाद में बात करूंगा स्पेसिफिकेशन आप सिस्टम में देख सकते हो इसकी जो हार्डकोर स्पेसिफिकेशन है वो i3 प्रोसेसर एंड 8GB रैम 256 SSD and yeah keyboards are also very good these are the major specs ना what we are talking performance level में एक मैं next video लेके आऊँगा so I am done I guess बॉडी भी काफी स्ट्रॉन्ग दिख रही है स्टडी दिख रही है I think आप जो है इस पे रिलाई कर सकते हैं only we need to check the performance otherwise as of now in terms of unboxing ये काफी स्टडी ब्यूटीफुल और स्टेबल दिख रहा है so as of now you can go with this and in this price नियर में कोई कंपटीशन है नहीं अविता या ऐसी दूसरी ब्रांड जो अभी इवॉल्व हुई है यस एमआई आल्सो इवॉल्व बट एज अ कंपनी वो इंडिया में काफी अपने रूट्स जो है मजबूत कर चुका है सो थैंक यू गाइस सी यू नेक्स्ट टाइम विद परफॉर्मेंस